तो फ्रेंड देख सकते हैं आज हम बाइक कार के लिए एक हाई प्रेशर पंप बना है और ये प्रेशर पंप के द्वारा फ्रेंड इजीली आप अपना गाड़ी धो सकते हैं और ये बहुत ही आसानी से इसे धुल जाता है फ्रेंड। आप 10 लीटर में आप बड़ा से बड़ी गाड़ी जो है धो सकते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड। तो ये देखिए हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं कि कितना अच्छा ये वॉशिंग करने होता है फ्रेंड गाड़ी में। बहुत ही अच्छा प्रेशर है फ्रेंड इसका और ये बहुत ही कम प्राइस में आपका बनकर कंप्लीट तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे और भी ऐसे नए नए टेक्निकल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी।